अस्सलाम वालेकुम। मैं वकील मोहम्मद शहजाद और आज हम हाजिर हुए हैं नए टॉपिक के साथ। और वह टॉपिक है कि इंसान के अंदर कमज़ोरी कितनी तरीके से आ सकती है। इंसान के जिस्म के अंदर कमज़ोरी तीन तरीके से आ सकती है। या तो इंसान का मिजाज के अंदर तेज़ी पाई जाती है, या कमज़ोरी पाई जाती है, या घुलना पाया जाता है। तो इसलिए अगर किसी आदमी के मस्कुलर उज़लात के अंदर जो है तेज़ी पाई जाए तो यहाँ भी कमज़ोरी पाई जाती है। अगर इसके अंदर तस्कीन पाई जाए तो यहाँ भी कमज़ोरी पाई जाती है। अगर इसके अंदर तहलील पाई जाए तो यहाँ भी कमज़ोरी पाई जाती है। तीनों आज़ुओं का यही मामला है। ग्लैंड्स का हो, मस्कुलर का हो, या नर्वसिंग का हो, इन तीनों के अंदर आदमी के अंदर जो आज़ाए रईसा हैं, जो बॉडी को उठाए फिरते हैं, बॉडी को चलाते हैं, और सबसे ज़्यादा रोल इन्हीं का है। इनके अंदर कमज़ोरी आ जाने से, किसी के अंदर तेज़ी आ जाने से, या किसी के अंदर जो है ज़ौफ़ आ जाने से, या किसी के अंदर जो है घुलाव यानी घुलना आ जाने की वजह से कि घुल रहे हैं और तहलील हो रहे हैं और हल हो रहे हैं और बारीक होते चले जा रहे हैं, इन तीनों तरीके से इंसान के जिस्म के अंदर कमजोरी आ सकती है। आज हम लेकर के आए थे वो बेहतरीन नुस्खा जो हमारे वैद हकीम लोग इसको इस्तेमाल कराते हुए आ रहे हैं, और इसका रिजल्ट यकीनी है। अगर कोई आदमी कमज़ोर है, सच के तरीके से कमज़ोर है, इम्यूनिटी कमज़ोर है, इंसान के नर्वस है, कमज़ोरी ज़्यादा आ गई है, हमेशा सोच में रहता है, सोच विचार में रहता है, हल्की सी बात हो जाती है टेंशन हो जाती है, अगर कहीं सफ़र में जाता है, अगर पीछे खड़ा रहता है बस के अंदर तो कैसे उतरूंगा, ये चीज़ उसके अंदर पैदा हो जाती है कि परेशान हो जाती है, एक किस्म का दिल पर बोझ सा रहता है। तो ये होता है आदमी नर्वस आदमी, हल्की सी बात में टेंशन लेने लगता है। और ये जो नुस्खा है तकरीबन जिस्म की तमाम कुव्वतों को बरकरार कर देने वाला है, स्टेज पर लाकर खड़ा कर देने वाला है। कितना ही कमज़ोर क्यों ना हो, जब आप इसे इस्तेमाल करेंगे आपको अंदाज़ा होगा कि ये चीज़ कितनी बेहतरीन और कितनी कारगर है। देखिए, जितना आप दूध के अंदर मीठा डालते इतना दूध मीठा होता है। अगर कोई आदमी सोचे कि मैं जो है देसी घी का काम डाल्टे घी से लेने लगूं, ऐसा नहीं होगा। अगर आप सोचे कि मिल्क केक का जो काम है मैं बताशे से लेने लगूं या लड्डू से लेने लगूं, ऐसा नहीं होगा। जब आप हमारे इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे आपको अंदाजा होगा भाई शहजाद क्या लेकर के आए हैं। जिन लोगों ने अपने हाथों से ताकत को ज़ाय कर दिया है, या वो लोग जिन्होंने अपनी अहलियाओं के साथ में ज़्यादा सोबत करी है, या हाथ का इस्तेमाल किया, हैंड प्रैक्टिस की है, या किसी के साथ बैक बैक कॉन्टैक्ट रहा हो, या फ्रंट कॉन्टैक्ट रहा हो, जैसा भी मामला बन रहा है, ये वो चीज़ है आपके नस नस के अंदर रूह नई जवानी को फूंक देगी, और नई जवानी की बाहर आप देखेंगे जिस्म के अंदर बाहर आ गई है। ये वो नुस्खा है, आप इसे एक मर्तबा इस्तेमाल कीजिए, आपको अंदाज़ा होगा ये कितना बेहतरीन और कितना कारगर नुस्खा है। कोई आपको मूली के बारे में बताता है, कोई गाजर के बारे में बताता है, कोई अदरक के बारे में बताता है, कोई कुछ के बारे, हर एक का स्टेज अलग अलग है, पर ये नुस्खा हज़ारों में एक है, हज़ारों में एक है। जब आदमी इसके उसके उज़लात ढीले पड़ जाते हैं, दिल के अंदर कोई तकलीफ हो जाती है, परेशानी बन जाती है, तो सबसे लास्ट में डॉक्टर यही कहता है आपको अब सोने का कुस्ता खाना पड़ेगा। अगर आप जीना चाहते हैं, सोना का कुस्ता आपके लिए लाजिम हो गया, क्योंकि सोने का कुस्ता दिल की ताकत को बनाने के लिए, जिस्म की हरारत गरीज़ी को बढ़ाने के लिए, जिससे इंसान एक्टिव रहता है, ताकतवर रहता है, फुर्तीला रहता है, और तमाम जिस्म के अंदर से कमज़ोरी ख़त्म हो जाती है। अगर वो की चीज़ है तो वह कुस्ता सोना, कुस्ता हीरा, रतन गर पोटली रस, ये वो चीज़ें हैं जब इंसान इस्तेमाल करता है। जो शुगर का मरीज़ हो, चाहे कितना कमज़ोर नहीफ हो, कितना नातवा हो, सबकी कमज़ोरी ख़त्म करता हुआ चला जाता है। बशर्ते हम इसे कुछ दिन इस्तेमाल करें।
बशर्ते कुछ दिन से इस्तेमाल करें, हमसे मंगवा के इस्तेमाल करें या किसी हकीम की देख रेख में बनवा के इस्तेमाल करें या अपने पास इसका इल्म है तो जब इस्तेमाल करें कि ये आदमी, ये जो नुस्खा है कौन से तरीके के आदमी इस्तेमाल कर सकता है। बाद मरतबा ऐसा होता है कि नुस्खा आदमी के मिजाज के मुआफिक नहीं होता, नुस्खा आदमी के मिजाज के मुआफिक नहीं होता और नुस्खा जो बनता है उसके लिए यही बनता है। तो उसमें यह होता है, मिसाल के तौर पे अगर हम जो है किसी को कुश्ता फौलाद देना चाहते हैं या किसी को कुश्ता शंगरफ देना चाहते हैं और उसके अंदर खुश्की का मिजाज पाया जाता है तो उसको मक्खन और दूध के साथ बताया जाता है ताकि उसकी गर्मी, खुश्की गर्मी कम हो जाए और जिस्म के अंदर जो है जाकर के इस तरह की कोई चीज़ खराब ना हो और इसके असरात मुकम्मल ज़ाहिर हो जाएं। ये होती है तिब। अगर किसी दवा का मिजाज गर्म है और इसी दवा की ज़रूरत है इस बंदे को, तो उसमें ये होता है, अब ये नहीं होता कि इस बंदे के जो है इस दवा की अर्जेंट ज़रूरत है, फौरी ज़रूरत है। अब ये नहीं होता कि इसके जो है ना पहले अब इसे गर्मी ख़त्म करो और फिर उसके बाद ये दवा चलेगी और ज़रूरी देना है इसको, ये फार्मा ज़रूरी देना आता है। उसका तरीका ये होता है, उसके दूध लगा देते हैं, शरबत बुज़ोरी बारिद लगा देते हैं या मुतदिल लगा देते हैं और सब्जियों का जो खान पीन है उसे चेंज कर दिया जाता है कि आप इनको इस्तेमाल कीजिए, इससे इसके असरात कम हो जाते हैं और जिस्म के अंदर हजम होकर के ताकत को बढ़ाने लगता है। और जब आदमी इस चीज़ का इस्तेमाल करता है, अपने अपने पार्टनर को खुश कर देता है, उसके दिल के अंदर, पार्टनर के अंदर, उसकी अहलिया के दिल के अंदर उसकी मोहब्बत डबल हो जाती है। हाँ, मैं एक शेर सुनाना चाहता था पर तहजीब के खिलाफ है, तहजीब के खिलाफ है। हाँ, इसके तो यही चाहिए, इंसान को दिल की तस्कीन, औरत को दिल की तस्कीन चाहिए और कुछ नहीं। यह भी एक पहलू है, मकान बनाना, रोटी कपड़ा, यह भी एक पहलू है, यह भी एक स्टेज है। जब आदमी किसी स्टेज पर जाता है तो वहाँ खाने की भूख है, कोई स्टेज है वहाँ पानी की भूख है, कोई स्टेज है वहाँ नफ्सी ख्वाहिशात हैं। तो ये भी अलग अलग कैटेगरी हैं कि जिस वक्त आदमी जिस मूड के अंदर होता है उस वक्त की जो चीज़ें होती हैं उनकी ज़रूरत पड़ती है। तो आज हम उसका लेकर के आया था, फिर इस्तेमाल कीजिए, आपको अंदाज़ा होगा, यकीन जानिए, ना ये नीम की बकली है, ना गाजर है और ना सूंठ है जी, इसे खाकर आदमी शेर जैसी ताकत हासिल कर सकता है। मैं नहीं कह रहा हूँ, आप इसे कुछ तो इस्तेमाल कीजिए, इन चीज़ों को इस्तेमाल कीजिए और जो मैंने चीज़ इस्तेमाल बताई हैं इनको इस्तेमाल, आपको अंदाज़ा होगा कि वाकई ये कितनी बेहतरीन चीज़ है। और वो आज हम जो नुस्खा लेकर के आए थे वो नुस्खा क्या है, यह है नुस्खा, उसके अंदर जो है कुश्ता सोना 3 ग्राम, कुश्ता चांदी 3 ग्राम, कुश्ता फौलाद 3 ग्राम, कुश्ता मरवारी 3 ग्राम, कुश्ता मरवारी 3 ग्राम, कुश्ता मरजान 3 ग्राम, कुश्ता अवरक 3 ग्राम, काफूर 3 ग्राम, रस सिंदूर 3 ग्राम और सेलाजीत 3 ग्राम। आप इसे इस्तेमाल करें और इसके इस्तेमाल करने का तरीका ये है, ये सारे नुस्खे जात को जो है, जितने कुश्ते जात हैं इनको मिला करके जो है खरड़ के अंदर रगड़ लीजिएगा। आप खरड़ के अंदर रगड़ लें और करेला लेकर के आप उसका अर्क निकाल लें, अर्क निकाल के इसके अंदर डाल करके हल्का हल्का खरल करते रहें और थोड़ा थोड़ा डालते रहे, खरल करते हैं। जब देखें हाँ इसके अंदर जो है ना 10 ग्राम या 15 ग्राम या 20 ग्राम के अंदर जो है ना पानी इसके अंदर हजम हो गया है, धूप में बैठ के कर लें या कहीं गर्म जगह वहाँ बैठ के कर लें, इंशाल्लाह उससे जल्दी ये हजम हो जाता है। जो पानी हुआ वो उड़ जाता है, जो उसके जो है ना नमकीन अज्जा हैं, जो इसकी रूह है, असल जो उसका नमक है, जो उसमें ज़रूरत है, जो उसके अंदर मिलाना है, उसके अंदर मिल जाता है। और जो है फिर इसकी जो है आप एक एक रत्ती की गोली बना लें, इसकी आप एक एक रत्ती की गोली बना लें, एक गोली सुबह और एक गोली शाम को। जिनका पेशाब बार बार आता है, कमज़ोरी ज़्यादा है और आसाब घुलने शुरू हो गए हैं, उज़लात घुलने शुरू हो गए हैं, आप इन्हें इस्तेमाल कराइए। आसाब की तेज़ी और उज़लात का तहलील होना, इन दोनों में काम करेगा ये। जिन लोगों का पेशाब सुर्ख पीला आता है, उनको चाहिए कि मक्खन के साथ इसको इस्तेमाल कर लें।
मक्खन और घी के साथ इस्तेमाल करें। ये तीनों तरह के आदमी इस नुस्खे का इस्तेमाल कर सकते हैं और बेहतर ये रहता है, मुझसे मशवरा कर लें या किसी और अपने करीबी हकीम है उससे मशवरा कर लें, किसी वो करीबी वैद्य से मशवरा करना फिर इस्तेमाल करें। ये नुस्खा आपकी जवानी को दोबारा लौट कर आपकी जवानी को दोबारा लाकर खड़ा कर देगा। जवानी को लौटा दोगे, जवानी लौट आएगी और आपको महसूस होने लगेगा कि वाकई मेरे अंदर जो है जवानी की बात दोबारा से आ गई है, ज़िंदगी हरी भरी हो गई है, ज़िंदगी के अंदर जो है बाहर आ गई है। आप हमारे इस नुस्खे इस्तेमाल कीजिए और फ़ायदा उठाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि आपको फ़ायदा हो, उम्मत को फ़ायदा हो और सबको फ़ायदा हो।